हेलो जी, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सभी? फाइनली आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। तो सुबह के बजे हैं 6 और आज का ब्लॉग मैं स्टार्ट कर रही हूँ सुबह के 6 बजे। जैसे मैं बाहर उठी ना, तो बाहर मेरे को काफ़ी ठंड लग रही थी, क्योंकि यहाँ पे हल्की सी बारिश भी हो जाए ना तो ठंड शुरू हो ही जाती है। लेकिन रात को इतनी तेज़ बारिश हुई, तूफान, बिजली, डर भी लग रहा था, लेकिन सुबह सुबह काफ़ी अच्छा मौसम हो गया। तो अभी आप देख सकते हो काले घने बादल हैं, मतलब बारिश का कोई पता नहीं है। लग भी सकती है और नहीं भी लग सकती है, धूप भी लग सकती है, क्योंकि यहाँ के मौसम का बिल्कुल पता नहीं होता है। तो एकदम थोड़ी सी बारिश हो गई ना, तो मौसम एकदम से साफ़ हो जाता है, सब कुछ एकदम हरा भरा सा दिखता है और बहुत ही प्यारा। तो सुबह सुबह अपने काम में सभी बिज़ी हो गए हैं, कोई झाड़ू लगा रहा है, कोई पोछा लगा रहा है, कोई पानी भर रहा है, क्योंकि मेन काम सुबह के यही होता है। और मैं तो हूँ एकदम से फ्री, क्योंकि मैं आई हूँ आजकल अपने मायके और मेरा मेन काम यही है वीडियो बनाने का। क्योंकि मैं फ्री हूँ तो मैं वीडियो बनाती रहती हूँ। तो मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।